जाना से उसने वो डेकोरेशन सामान बुलाया था वो इससे जहाँ से बुलावा जाता है। हाँ शिफ्ट करवा लिया वो लाइटिंग नहीं आ रही आजकल वो अजीब अजीब चल रहे थे लाइट में वो कलर वाली माशाल्लाह प्यारा है। घूमती रहती है हमारे घर का तो अभी कोई लाइट नहीं आ रही कोई मर्जी शादी करनी है शादी कर लो कलर करना मतलब वो इनको मैंने भेजा था रिश्तेदार के बस नहीं वीडियो में पीछे आवाज़ें आ रही हैं। क्या करूँ? कितना वो एक तो पिछले में से छोटा दो तीन रह गए थे कमरे रखे हुए हाँ जी अल्लाह वाइट कलर ऊपर रखे हुए अंडे देखो अच्छा इसकी डिजाइन बनवा आवाज तो नहीं आ रही हमारी म्यूट कर देना मेरा हाथ आ गया। बोलता भी है वो जो है ना नीला वो नाला वो दोनों दोनों इसकी मादी की मरी इसकी मादी एक होगा नीले में एक नीले में नहीं अपन समझ नहीं आएगी कैसे ज़्यादा नहीं होगा ये हाँ देने वाली अंडे दो दफा अंडे दे चुकी है दोनों दफा अंडे देख लेते हो ना आप जो देखते हो ना अंडे खा देती है हो जाती है नीचे पड़े ये भी को रोशनी जाए मोबाइल वगैरह की किसी चीज की यही वजह हो ये शौक के मारे हम भी पागल हो गए देख देख और हमारे मेरे साथ से यूं हुआ वो जो दूसरे कमरे रखे हुए हैं उनके अंडे देख लेते ना वो फेंक देती है फिर अंडे ऐसे ही हुआ है दो बच्चे खा भी जाती है एक इसने खा लिया तो बीमार हो गई थी। अंडा खुद ही तोड़ के खा देंगे फिर तबीयत खराब हो दवाई ववाई खिलाई फिर एक्टिव रहती और क्या दवाई क्या खराब जरूरी और क्या ये अभी लात से लग रही है ये पानी में डाल दो या फिर एक दो जिसके नहीं सही से नहीं रखी जा रही। पहले तो इसने ऊपर की थी अब जमीन पे रखी है। जब अंडे हो ना तो देखो ना थोड़ा सा हल्का सा से कपड़ा डाल दो मतलब किसी से खुला जो छत है ना इसके ऊपर सा कपड़ा लगाना देखना नहीं है अंडे वो भी बच्चे नहीं वहाँ पर रखने का इरादा बना था वहाँ पर वहीं से तो बिल्ली लेके जाती है मसला ये वो वहाँ से बिल्ली आती है वहाँ वो दरवाजा वो वहाँ पे इसके लिए बोला ही नहीं है इतनी
दो मार इतना रोज ना ये जब उसने पहली दफा 5 मारी 5 पहली दफा उसने 5 मारा चुड़ी 5 की 5 पिंजरा कैसे खोल लिया पिंजरा खोला नहीं था, इसके साइडों से निकाला था। तीन खा गई ना पानी आधे घंटे या 1 घंटे के लिए दरवाजा लॉक नहीं करते पिंजरे में से क्या हां खाना मांगता है अरे पहाड़ी तोता रखा हुआ था ना इतना सा बच्चा रखा हुआ तो इतना बड़ा हो गया कहाँ गया? पहाड़ी तोता बोलने वाला बोलने वाला बड़ा मामा ले गया भाई मामू ले गए थे हमारे घर से बना रही है वीडियो मोबाइल में बनवा रही है यूट्यूब पे जा रही आवाजें आई हैं हमारी। आवाजें काट देना हो जाए बहुत सब हाँ वो एडिट कर रहे हैं यहाँ से तकरीबन 5:30 बजे या 5 बजे निकलना है इससे तब नहीं फ्लाइट है 9 एक आदमी यूट्यूब चैनल है क्योंकि जब ये एयरपोर्ट पे वहाँ लग जाता है ना तो उससे पहले जो कार्गो में सामान होता है ना वो भरना शुरू कर देते हैं उसमें वो भी 4 घंटे पहले 2 घंटे तो वो कह रहे हैं कि तुम्हारा पूरे टाइम बता दूँगा बिल्कुल पक्का टाइम बता दूँगा कि किस टाइम आप थोड़ा बहुत लेट भी अपना वेट बता दें कि हम 5:30 बजे 7 बजे आपको बचे नहीं बता एक्चुअल जो टाइम उसका 9 15 है 9:30 10 भी लेट भी हो गया ना अभी एक दिन पूरे लेट हो गए जो ये वाली थी ना ये 7 मिनट की बन गई है, बंद कर दो। ये भी इन्होंने स्ट्राइक वगैरह कर दी है। उन लोगों को ऑर्डर दिया जो दूर से हल्का सा काटेगा, अगर काटेगा अभी तो। मैं ये कह रही थी कि बस ये आज जाने का हो गया तो एक और लिया था इसका क्लियर हो जाता हाँ ये अभी जाने गवर्नमेंट में इसके सर पे हाथ लगा तो हाथ लगाने देता है। देखो ना ये बच्चे भी निकालते हैं हम देखते थे शो में ये बेच के कितने दिए दोबारा दिया नहीं दिया हमें इस पे खत्म करते हैं दोबारा हमारे साथ भी बना इतने अंडे दिए अंडे दिए बस कर, बस कर।